Oh no! पहले एक वाइड, फिर एक बाय. इसको कहते हैं unnecessary runs. You can see the stress on Sudeep's face. 28 for no loss, 2.3 overs. This is what they are playing for. ये ट्रॉफी के लिए ये लोग यहां पर आए हैं. It looks so gorgeous. And imagine holding this in your hand and becoming the CCL champion. This is their inspiration. This is their desire. सीधा फील्डर के हाथ में अच्छी बॉलिंग की जरूरत यहां पर कर्नाटका बुलडोजर्स के द्वारा. पर ये ड्रम बीट्स भी मुझे बहुत अच्छे लग रहे हैं. सुपर एनर्जेटिक क्राउड एट चिन्नास्वामी स्टेडियम. ये ट्वीट्स आ रहे हैं, प्लीज ट्वीट कर रहे हैं विद #parlay CCL6. और वो रहे हमारे ड्रमर. आई लाइक उनका हुलिया भी मुझे बहुत पसंद है. बड़े क्यूट से हैं. खेल दिया है थर्ड मैन की दिशा में. एक ही रन मिलेगा. 29 का टोटल हो चुका है. विकेट कोई नहीं खोया है. ये एक इंपॉर्टेंट फैक्ट. पीपल मेक द लीग मोर इंटरेस्टिंग एज वेल. डेफिनेटली यस. और ये करीबी मामला हो सकता है, लेकिन अंपायर ने अपील को नकारा. 30 बिना कोई नुकसान के 3 ओवर समाप्त. तो कर्नाटका बुलडोजर्स को यहां पे थोड़ा संभलना होगा. विकेट्स की तलाश. और अगर विकेट अगले 2-3 ओवर नहीं गिरता तो प्रेशर पूरी तरह कर्नाटका पर आ सकता है, क्योंकि विकेट बहुत अच्छा है सिद्धार्थ. यहां पर स्ट्रोक प्लेइंग आसान है, और अगर आप अच्छी बॉलिंग नहीं करेंगे तो रन यहां पे भरपूर बन सकते हैं. रिकी, मुझे भी लगता है कि ये एक बहुत ही हाई स्कोरिंग गेम हो सकती है, which is exactly what the spectators want and which is the fun of a T20 game. बहुत अच्छे तरीके से खेला. फाइन लेग की दिशा में एक ही रन मिलेगा. सबसे अच्छी बात यहां पर जो नजर आ रही है, चेन्नई राइनोस के द्वारा विक्रांत और अमना अच्छे सिंगल्स भाग रहे हैं. ये ट्रॉफी जिसके लिए ये जद्दोजहद हो रही है, ये लड़ाई हो रही है, कंपटीशन हो रहा है CCL में. And what a privilege, what an honor it would be to hold that trophy up and become the CCL champion. Who will win this match? ये CCL super fan question. तो रिकी भाई, क्योंकि आप भी CCL के बहुत बड़े फैन हैं, किस पर आप बेट करने वाले हैं? ये बहुत मुश्किल है कहना, लेकिन इस समय मुझे लगता है कर्नाटका बुलडोजर्स का दबदबा है. लंबे रन उन्होंने खड़े किए हैं, लेकिन सुदीप इस वक्त थोड़े ऑफ कलर लग रहे हैं. ये पिछले 5-6 बॉल में दूसरी बार हुआ है वेर इज अलाउड अ बाय. लगता है उन पर प्रेशर है कैप्टनसी का, विकेट कीपिंग का. टू हैंडल 2 रोल्स टुगेदर इज अ वेरी टफ टास्क रिकी. जी हाँ, आसान नहीं होता अगर आप विकेट कीपर भी हैं, आप कप्तान भी हैं. और यहाँ पर लगता है बॉल की लाइन को बिल्कुल मिस कर बैठे. मूव हो गए थे राइट साइड पर और लेफ्ट साइड पर बॉल गया, तो सोच की जरूरत. एक्स्ट्रा रन बिल्कुल अफोर्ड यहाँ पे नहीं कर सकती. इनके साथ बिल्कुल नहीं जा रही हैं. अगर हम बॉलिंग की बात करते हैं, एक्स्ट्रास की बात करते हैं, ये देखिए किस तरह बल्लेबाज 8 कट खेलना चाहते थे, बीट हुए और सीधा अंगूठे पर लगी. शायद काफी तकलीफदायक हो सकता है ये. बट शर्मा भी थोड़े फ्रस्ट्रेटेड लग रहे हैं इस वक्त. But you know what, like I was telling you earlier as well, to be a captain, to be a wicket keeper simultaneously, take decisions, focus on your own game as well, बहुत ही tough होता है. Multitasking at this level is very very tough. ये बहुत अच्छा सवाल आपने उठाया है, और ऐसी मल्टीटास्किंग और ऐसा टफ काम MS धोनी कर रहे हैं पिछले 17 साल से, तो बहुत सराहनीय है. लेकिन मुझे लगता है एक क्रिकेटर पहले ही इसके लिए तैयार होता है. और यहाँ पे नजर आ रहा है एक और सेल्फी का जमाना है. And you know what? यहाँ पे क्रिकेटर्स हो, प्लेयर्स हो, एक्टर्स हो, they are so approachable by the fans. और अच्छी खबर कर्नाटका बुलडोजर्स के लिए कि सुदीप फील्ड पर हैं. And this is the spirit of a captain, जो अपने टीम के बारे में सोचते हैं, इंजरी को बैक सीट पर लेते हैं. The wounded soldier rises up again. First wicket down for Chennai Rhinos. लगता है वो छोटा सा ब्रेक जो लिया था इंजरी की वजह से, लेकिन उनका मेंटल सेटअप चेंज कर दिया था. अमूमन हम ऐसा देखते हैं जब थोड़ा सा ब्रेक होता है तो विकेट गिर जाता है. और ये देखिए
अच्छा गेंद, विकेट टू विकेट और सीधा मिड ऑफ के हाथों में एक बेहतरीन कैच। ऐसे कैच आसान नहीं होते। और देखिए सेलिब्रेशन, ये सीसीएल का जादू। शर्मा एक बहुत ही पैशनेट क्रिकेटर है एंड लुक एट द फैंस ऑफ चेन्नई राइनोज एंड ऑफ कोर्स कर्नाटका बुलडोजर्स, देयर आर लॉग हेड्स टू। 32 for 1 विक्रांत, but well played। 18-8 गेंदों से। They are congratulating Vikrant for his solid performance। सुदीप भी उनको पैट कर रहे हैं। यह है भाईचारा। ग्राउंड के अंदर और यहां पर कर्नाटका बुलडोजर का खेमा खुश होगा अपनी टीम की परफॉर्मेंस से अभी तक, लेकिन अभी मैच खत्म नहीं हुआ है, काफी मैच बाकी है। चेन्नई राइनोज चाहेगी यहां पर पूरी तरह लड़ना। विष्णु आए हैं बल्लेबाजी के लिए, एक इंपॉर्टेंट रोल होगा उनका। विष्णु भी एक्चुअली तमिलनाडु क्रिकेट एसोसिएशन के लिए क्रिकेट खेला करते थे, पर लेग इंजरी की वजह से उन्होंने क्रिकेट Karnataka Bulldozers on a roll. Really incredible. Back to back, two wickets down. This is totally a game changer for Karnataka Bulldozers. इतना अच्छा गेंद नहीं था, दिशा देना चाहते थे फाइन लेग के ऊपर से, लेकिन बदकिस्मत रहे। सीधा बॉल फाइन लेग के फील्डर के हाथों में और शर्मा की सेलिब्रेशन। बहुत निराश होंगे रमना, यहां पर अच्छी बल्लेबाजी कर रहे थे और अब मुश्किल में चेन्नई राइनोज। Pulsating atmosphere at the CCL Day 2. Chennai Rhinos 33 for 2 in 3.4 overs. They were off to a great start. And like they say, cricket is a game of uncertainties. कुछ ही क्षणों में, कुछ ही मिनटों में 2 wickets back to back in favor of Karnataka. शांतनु आए हैं बल्लेबाजी के लिए। अनिश्चितताओं का खेल है ये। अभी हम बात कर रहे थे कि बहुत बढ़िया साझेदारी पनप रही है सलामी बल्लेबाजों के बीच में, लेकिन 2 विकेट्स। All happening here at Chinnaswamy Stadium, CCL. 33 for 2 in 4 overs.